चलो आज देखते हैं कि कौन से मुल्क का आदमी सबसे ज्यादा ताकतवर है और इस हथौड़े को उठाकर $1000 जीत जाएगा। मुझे तो लगता है कि पाकिस्तानी आदमी इन सारे आदमियों से सबसे ज्यादा ताकतवर है, लेकिन उसको देखने से पहले इस फोटो के लिए एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और ऐसा वही करेगा जो एक सच्चा मुसलमान होगा। और लास्ट में तो सच में पाकिस्तानी आदमी ने इस हथौड़े को उठा लिया।